यदि आप ड्राई कफ़ सूखे कफ़ से बहुत परेशान हैं और लगातार आपको तीव्र खांसी आती है और खाँसते-खाँसते सीने में दर्द, सीने में जलन होने लगता है, तो इसके लिए होम्योपैथी की बायोकेमिक मेडिसिन जो है फेरम फॉस 6 एक्स आप ले सकते हैं। फेरम फॉस 6 एक्स 4 गोली सुबह, 4 गोली दोपहर, 4 गोली शाम लगातार कुछ दिन तक लेंगे, तो जो आपकी तीव्र खाँसी है, सूखी खाँसी है और खाँसते-खाँसते जो सीने में दर्द हो रहा है, वो हमेशा के लिए आपका ठीक रहेगा। नमस्कार।